सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वन प्लस डिवाइस में जब आप कीबोर्ड का यूज़ करते हैं, टाइपिंग करते हैं, तो वहाँ पे आपका टाइपिंग काम नहीं करता, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो देखिए, सिंपल आपको यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करना होगा। पहला मेथड तो यह है कि आपको अपने वन प्लस डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखना है। हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर ये तरीका काम नहीं करता तो सेकंड आपको जाना है अपने वन प्लस डिवाइस की सेटिंग्स पे एंड आपको क्लिक करना होगा ऐप्स पे। आपको ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करना है एंड इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। सर्च बार पे क्लिक कर दीजिएगा आप लोग जीबोर्ड, क्योंकि वन प्लस के जो डिवाइस है उसमें जो आपको कीबोर्ड मिलता है वो मिलता है जीबोर्ड कंपनी का। ठीक है, तो सिंपल आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। देन आपको इसके स्टोरेज उस पर क्लिक करना है। सिंपल आपको इसका डाटा क्लियर करना है। ठीक है, आपको सिंपल इसका डाटा क्लियर करना है। जैसे आप लोग इसका डाटा क्लियर करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इस कवर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।